गाइस वेलकम बैक टू माय चैनल। आज हम क्या बोलें आपको, इतना आज खुशी मिल रहा है ना। आज मैं नानी घर से अपने गांव जा रहा हूं और उसके बाद आपको गांव के पूरे सीन दिखाऊंगा। ठीक है, देखिए, देख लीजिए, ट्रेन एक खड़ी है यहाँ पे सामने पे और आगे का सीन दिखाऊंगा। वीडियो में लास्ट तक बने रहेगा फुल मस्ती के साथ। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। A few moments later.